समय की बात है। एक नन्हा खरगोश था जो बड़ा होकर बहादुर बनना चाहता था। वह रोज जंगल में अभ्यास करता और सभी की मदद करता। एक दिन वह नदी किनारे टहल रहा था। तभी एक बिल्ली फिसलकर पानी में गिर गई। बिल्ली डर के मारे चिल्लाई। खरगोश दौड़ा, एक लंबी बेल पकड़कर पानी की ओर बढ़ा और बिल्ली को पकड़ने दिया। बड़ी मुश्किल से उसने बिल्ली को खींचकर बाहर निकाला। बिल्ली कांप रही थी, तो खरगोश ने अपने कानों से उसे ढक लिया। उस दिन दोनों सच्चे दोस्त बन गए और खरगोश एक सच्चा हीरो कहलाया।